हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं सूखी खांसी के लिए 5 बेहतरीन सिरप के बारे में जो आपके खांसी को बेहतर बना सके। इसमें नंबर 1 जो सिरप है वो जेडेक्स है, जो डॉक्टर रेड्डी कंपनी का बना हुआ है। इसका जो डोज है 10 ml दिन में 2 बार सुबह और शाम में लेंगे। फिर इसके बाद आती है हमारी दूसरे नंबर की सिरप जिसका नाम है बेनिड्रिल। इसका डोज जो है 10 ml दिन में 2 बार सुबह और शाम लेना है। इसकी कंपनी का नाम JNTL कंज्यूमर हेल्थ है। फिर हम बात करेंगे नंबर 3 सिरप जिसका नाम है टस्क्यू डी सिरप। इसका भी हम उपयोग दिन में 2 बार करेंगे। 10 ml सुबह 10 ml शाम करेंगे। और इसके बाद हमारी तीसरी जो सिरप आती है उसका नाम है चौथी सिरप उसका नाम है कोरेक्स डीएक्स, जो फाइज़र कंपनी का बना हुआ है। जिसका हम डोज की बात करें तो अडल्ट डोज 10 ml लेंगे, दिन में 2 बार सुबह और शाम में लेंगे। फिर इसके बाद हमारी 5वीं जो सिरप आती है उसका नाम है ग्लिंटस डीएक्स सिरप, जो फ्रैंको इंडिगो कंपनी की बनी हुई है। इसका भी डोज उतना ही है जितना कि बेनाड्रिल और बाकी सिरप का है। 10 ml दिन में 2 बार लेना है, सुबह और शाम में।